आम्हाला युती करण्यासाठी एका विचारांवर चालणारा पक्ष हवा अबू आझमी महाराष्ट्रात लोकसभा निवडणुकीत उतरणार असल्याचं समाजवादी पार्टीनं ठरवलेलं नाही आहे आम्हाला युती करण्यासाठी एका विचारावर चालणारा पक्ष हवा आहे पण तसं महाराष्ट्रात पाहायला गेलं तर काँग्रेस आणि शिवसेना गट दोन दगडांवर पाय ठेवतात मुस्लिम समाजाला पाच टक्के आरक्षण मंजूर होऊन सुद्धा काँग्रेसनं ते दिलं नाही अशी भूमिका अबू आझमी यांनी मांडली तसेच लोकसभा निवडणुकीवर बोलताना अबू आझमी म्हणाली की एका लोकसभा तो समाजवादी पार्टी करोड़ इच्छित नहीं थे, आमें आमें ने तय नहीं किया है जबकि समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में एक बड़ी पार्टी है उसने अलायंस किया इंडिया अलायंस वहां पे कांग्रेस और समाजवादी पार्टी का अलायंस पूरा हो गया है हम यहाँ देख रहे हैं वेट एंड वॉच क्या करना चाहिए हमारे को क्योंकि देखिए सामने हमें एक हमें ऐसे लोग साथ चाहिए जो लोग रियल में जो कहें वो करें अब मैं देख रहा हूँ कि कांग्रेस हो या बीजे या शिवसेना हो ये ये लोग दो नाव पे खड़े रहते हैं एक तरफ सेकुलरिज्म बात करते हैं एक तरफ कमनल दल, कमनल काम करते हैं अगर मैं कांग्रेस का के साथ जाता हूँ तो ठीक है मेरी अगर मजबूरी है कांग्रेस के साथ चला जाऊँ लेकिन मैं कांग्रेस के नेताओं से पूछूँ कि जो पाँच परसेंट रिजर्वेशन का नोटिफिकेशन आप ही लोगों ने लाया था और हाईकोर्ट ने कह दिया कि दे दो तो फिर आपने क्यों नहीं दिया जनता पूछ रही है हमें से हम जाएंगे जनता के बीच में तो लोग कहेंगे भाई आप उन्हीं के साथ खड़े हो ना कि जिन्होंने नोटिफिकेशन जिन्होंने नोटिफिकेशन निकालने के बाद उनकी सत्ता आने के बाद भी उन्होंने रिजर्वेशन नहीं दिया इसी तरह से उद्धव जी हैं वो दो नाव पे खड़े हुए हैं एक तरफ एक्सट्रीमिस्ट की बात करते हैं एक तरफ सेक्युलरिज्म की बात करते हैं तो हम दुधा में हैं अभी अभी हमने तय नहीं किया क्या करना चाहिए सपा ब्यूरोपोर्ट ब्यूरो रिपोर्ट एन मराठी अकोला